सो हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए ये हमारा शहतूत का पेड़ है और इसके बीच में एक ये चिड़िया का घोंसला है। ये देखिए कैसे उड़ गई। ये हमने इसके घोंसले में, ये देखिए ये इसका घोंसला है, ये इसके अंडे हैं। ये देखिए ये इसके अंडे हैं। हमने इसके घोंसले के ऊपर थैली रख दी थी ताकि कोई भी, अभी यहाँ बारिश का सीज़न है तो इसमें बारिश में इस पे, इसके अंडों पे या इस पे पानी ना आए। और ये देखिए अब चिड़िया को भी समझ में आ गया है, वो डेली वहीं आके बैठती है और हम थैली को डेली एडजस्ट कर देते हैं उसी हिसाब से। ये देखिए, और चिड़िया भी हमें देख के फट से उड़ गई थी।